मैं खेलना तो सीख गया पर अभी तक बीआर में एक बार भी ग्रैंड मास्टर नहीं गया। क्या करूं जो 2 दिन में ग्रैंड मास्टर चला जाऊं? पापा आपको ग्रैंड मास्टर जाना है ना, मैं 2 मजदूर खोज के लाया। सुबह में मैं खेलूंगा, दोपहर को ये खेलेगा, शाम को ये खेलेगा, रात में आप खेलिएगा। ऐसे में आप 10 दिन में ग्रैंड मास्टर चल जाइएगा। अंकल मैं आपको 1 दिन में ग्रैंड मास्टर पहुंचा दूंगा। कैसे बेटा? मैं हैकर हूँ, आप मेरे साथ रैंक पुश करिए, मैं सारे बंदों को अकेले संभाल लूंगा, आपका रैंक मत बुझा कराऊंगा। हाँ ठीक है आ जाओ। नहीं पापा, आपका आईडी बैन हो जाएगा। तू चुप रहा, हैकर ये है कि मैं हूँ जो मेरा आईडी बैन हो जाएगा। आओ हैकर बेटा। वाह बेटा तू तो हिला दिया, अब मुझे ग्रैंड मास्टर जाने से कोई नहीं रोक सकता। अरे ये क्या, योर आईडी इज परमानेंटली सस्पेंडेड? मतलब आपका आईडी हमेशा के लिए बैन होगी। आप जाते रहिए ग्रैंड मास्टर।